युवती अपनी कार साफ करने के लिए कार वॉश की ओर चली गई और अप्रत्याशित रूप से उसे लगभग एक घातक घटना का सामना करना पड़ा। शुरू में जब तक मशीनरी काम नहीं करती तब तक सब कुछ नियमित लग रहा था। स्थापना सर्किट खराब हो गया। उसकी कार को फंसे हुए क्योंकि घूर्णन ब्रश अपनी तेजी से गति जारी रखते थे। वह तत्काल अपने फोन तक पहुंची और सहायता बुलाई, केवल यह पता लगाने के लिए कि कोई सेलुलर कनेक्शन नहीं था और कोई विकल्प नहीं था। उसने चलाने की कोशिश की लेकिन पहिया फंसे हुए थे, लगातार फिसल रहे थे और घबराई वाली महिला को पाया। इस वक्त अव्यवस्था छा गई। कार का सनरूफ अपने आप खुल गया। वह कुछ कर पाती उससे पहले ऊपर का पानी का पाइप टूट गया और तुरंत कार में पानी भर गया। महिला इतनी घबरा गई कि उसकी चीख निकल गई। सौभाग्यवश यह कार वॉश कभी भी संरक्षित लोगों को चोट नहीं पहुंचाता। कार के पानी में डूबने को देख महिला फुर्ती से सनरूफ से बाहर निकली। अप्रत्याशित रूप से कन्वेयर बेल्ट ने फिर से काम किया, जिससे महिला और कार आगे बढ़ गई। उसका सिर एक स्टील का ब्रश था जो कार के शरीर को भी खरच सकता था। अगर छुआ तो उसकी त्वचा निश्चित रूप से छील जाएगी। समय के ठीक ही समय में महिला का सबसे अच्छा दोस्त अंदर चला गया और कार से टकरा गया, उसे पीछे धकेल दिया और आखिरकार उसकी जान बचाई।